डेजर्ट पर सूखा से सैकड़ों मछलियां तड़प रही थीं। तोता सभी मछली को बचाने का सोचता है और एक फावड़ा लेकर डेजर्ट पर बहुत सारे छोटे छोटे तालाब बनाता है। फिर तोता कुछ बाल्टी में एक नदी के किनारे से पानी भरता है और बाल्टी को लेकर सारे तालाब में पानी भरता है। फिर तोता उन्हीं बाल्टी में सारे मछली को भरता है और उन्हें लाकर सारे तालाब पर छोड़ देता है। तोते के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो।